मेरा चैनल में आपका स्वागत है। ठीक है, आज हम सिखाएंगे एंटोर का HSV कैसे सेट करना है। बहुत सारे मैकेनिक भाई को एंटोर या राइडर है, अपाचे है, ये ब्रेक फ्री प्ले हो जाता है और आगे का व्हील जाम रहता है। तो सबसे पहले इसका वायर यहाँ पे चेक करना है। यहाँ पे वायर चेक करना है, अगर ये ज़्यादा टाइट है तो इधर यहाँ पे हल्का सा लूज़ करके एडजस्ट करना है। वायर अगर ख़राब हो जाने के कारण आगे चक्का जाम भी रहता है। ठीक है, ये ज़रूर चेक करना है।